अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माई चैनल। जी आज मैं कावे की रेसिपी के साथ हाज़िर हूँ। जिसका भी गला ख़राब है, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, उसके लिए ये बहुत ही बेहतरीन कावे की रेसिपी है। आप इस तरह कावा बना के तो रात को जब आप सोने लगें तो उस वक़्त आप ये कावा बना के पी लें तो इंशाल्लाह जैसे आप सुबह उठेंगे आपका गले में दर्द भी हट जाएगी, नज़ला भी काफ़ी हद तक ठीक होगा। आपने 3 दिन लगातार इस तरह कावा तैयार करके पीना है। तो सबसे पहले मैंने देगची के अंदर 1 कप पानी शामिल किया है और इसमें हमने थोड़ा सा गुड़ शामिल करना है। आपने मेरी पूरी वीडियो देखनी है। एक छोटा सा टुकड़ा हमने दालचीनी का लेना है। इसमें ज़्यादा हमने दालचीनी नहीं डालनी, बस छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, 1 अदद लौंग और इतनी सी थोड़ी सी मैंने अदरक ली है तो उसको हमने कद्दूकश करके वो इसके अंदर शामिल कर देनी है। और अब मैं बताती हूँ कि हमने इसके अंदर क्या शामिल करना है। 1 मोटी इलायची और इसमें हमने अब शामिल करनी है थोड़ी सी हल्दी, 1 चुटकी जितनी, 1 चुटकी के लगभग आपने हल्दी शामिल करनी है। थोड़ी सी इसमें हमने सौंफ शामिल करनी है और अब थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी इसके अंदर हमने पत्ती शामिल करनी है। तो अब इस कावे को हमने पकाना है। मैं आपको बताती हूँ कि कितना हमने इसको पकाना है। ये बहुत ही बेहतरीन कावा है। आज से जिसका गला ख़राब है आप ये कावा बना के लाजमी पिएं। ये ज़्यादा बेहतर होता है कि हम कावे को उस वक़्त बना के पिएं जब रात के टाइम हम सोने लगेंगे। तो आप ऐसा कावा तैयार करें, गरम गरम आप ये कावा पिएं। उसके बाद आपने कोई चीज़ नहीं खानी, इस बात का भी आपने ख्याल रखना है। तो जैसे सुबह उठेंगे इंशाल्लाह आपका जो गला ख़राब होगा ठीक हो जाएगा। इसका ज़्यादा भी हमने इस्तेमाल नहीं करना, बस 3-4 दिन तक आप इसी तरह सोने से पहले ये जो कावा है ये कि तैयार करके पी लें तो आपका नज़ला ज़ुकाम जो है ठीक हो जाएगा। आपको डॉक्टर के पास जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरह जैसे कहवे में बॉयल आता है तो जो चाय वाला पावा है उससे इसको हमने इस तरह फेंटते जाना है ताकि जितनी हमने इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स ऐड की हैं इन सब का असर जो है इस पानी के अंदर आ जाए और हमारा जो बेहतरीन सा कावा है तैयार हो जाए। अगर आपको ये मेरे कावा तैयार करने की रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो इस तरह इतना हमने इसको पकाना है कि जैसे हमने इसमें खुला पानी शामिल करना है, क्योंकि मैं आधा कप ये कावे का तैयार कर रही हूँ। अगर आपने 2 कप कावे के तैयार करने हैं तो आपने उसमें 3 कप जो है पानी के शामिल करने हैं। इतना हमने इसको पकाना है। इस तरह ये फेंटते जाना है जब तक इन सब चीज़ों का असर जो है ये कावे के अंदर निकल जाएगा। तो फिर हमने इसके बाद जो है इसके नीचे से जो आंच है बंद कर देनी है। मैं ये कि गुड़ में तैयार कर रही हूँ, आप इसकी जगह चीनी भी डाल सकते हैं। इसमें ज़्यादा चीनी आप शामिल करके कावा ना तैयार करें। जितनी कम आप चीनी इसमें शामिल करेंगे उतना ही ये जो कावा है टेस्टी तैयार होगा। इस तरह जैसे 1 कप में ये आधा कप जो कावा का बच जाएगा तो फिर हम इसके नीचे से आंच जो है बंद कर देंगे। अभी हमने इसको पकाना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अनकरीब ये पक चुका है। तो अब मैं इसको कप में डाल के दिखाती हूँ। बहुत बेहतरीन अल्हम्दुलिल्लाह ये जो कावा है हमारा तैयार हो गया है। आप अपने वालिदैन का ख्याल रखें। इंशाल्लाह ताला कल मुलाकात होगी, उस वक्त तक ओके, अल्लाह।